हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी घर पे बैठ के अपने वर्कशीट का काम पूरा कर रहे हैं ना। ठीक है, हमने पिछली वीडियो में साउंड ऑफ ए और ई है ना दो पढ़े थे और आज हम साउंड ऑफ आई के वर्ड पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये है साउंड ऑफ आई। ठीक है, हम यहाँ पे हमें आई के वर्ड लिखे हुए हैं, तो ये हमें देख के पिक्चर देख के भरना है और हमें इसको पढ़ना है। ठीक है, जैसे ये क्या है, लिप, होठ, हिंदी में हम इसको होठ बोलते हैं। तो लिप की स्पेलिंग LIP, लिप, लिप माने होठ। ठीक है, अब जैसे ये आपको लड़की क्या दिखाई दे रही है, बैठी हुई, तो हम बैठी हुई को इंग्लिश में बोलते हैं सिट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे SIT, सिट, सिट माने बैठना। ठीक है, अब ये देखिए, ये आपको क्या दिखाई दे रहा है, कूड़े का डस्टबिन दिखाई दे रहा है ना। तो इसमें हम कूड़ा फेंकते हैं, तो हम क्या लिखेंगे इसको, अब हम इस इंग्लिश में बोलते हैं बिन। ठीक है, अब ये देखिए, ये क्या दिखाई दे रही है आपको, पेन के आगे की निब दिखाई दे रही है जिससे हम लिखते हैं। ठीक है, और हम इंग्लिश में इसको बोलते हैं निब, NIB, निब। ठीक है, ये क्या है, बिब है ना, जो बच्चे छोटे बच्चे होते हैं उनके गले पे बांधते हैं, जैसे कि वो दूध वूध पीते हैं तो ताकि कपड़े उनके गंदे ना हो। ठीक है, हम इसको बोलते हैं बिब, BIB, बिब। ठीक है, और ये क्या दिखाई दे रही है आपको, जिप, क्या दिखाई दे रही है, जिप। तो हम चेन, हम हिंदी में बोलते हैं चेन और इंग्लिश में बोलते हैं जिप। तो ZIP, जिप। अब हम इसको दोबारा पढ़ते हैं, देखिए, लिप, LIP, लिप, सिट, बिन, निब, बिब, जिप। ठीक है बच्चों, देखिए बच्चों, आज हमने साउंड ऑफ आई के पिक्चर देख के फिलअप भरे। ठीक है, ओके, अब तो ये आपको समझ में आ गया। ठीक है, ओके, थैंक यू।